साउंड इफेक्ट जिसको देखने के बाद आपको मज़ा आ जाएगा। तो सबसे पहले आप देख सकते हो इस सीन को कैसे शूट किया जाता है, हार्ट बीट को कैसे शूट किया जाता है, आज भी ये आप जान लोगे। कोई धमाका होता है तो उसको कैसे शूट किया जाता है वो भी आप देख लो इस वीडियो में। अगर बरसात के अंदर भी आपको डराने के लिए ऐसी आवाज़ निकल जाए तो समझ जाना कि कोई आपके साथ मजाक कर रहा है। अब आपको पता चल जाएगा कि घास जब भी घोड़ा खाता है तो उसकी आवाज़ कैसे आती है। अब आप समझ गए होंगे कि आग की आवाज़ कैसे आती है फिल्मों के अंदर। वीडियो चलेगा लाइक करो।